आज हम सीखेंगे कॉन्सोनेंट की 3 साउंड्स। ठीक है, तो ये हमने पढ़ लिया था गी यक नी उन। ठीक है, लेकिन इनकी हमारे पास 3 साउंड्स हैं। जब हम कोरियन लैंग्वेज लिखते हैं तो उसके अंदर ये कुछ वर्ड्स होते हैं, ये है सम। ठीक है, तो ये फर्स्ट सेकंड थर्ड ये इस तरह की आवाज़ें जो कहाँ कहाँ पर कौन कौन सी साउंड हमने यूज़ करनी है वो ये एक्सप्लेन की गई है। ठीक है, जो है ये गियक है, ये शुरू में गाफ, शुरू में ख, गाफ, काफ लास्ट में। ठीक है, ये सारी साउंड्स मैंने आप लोगों को लिख के दे दी हुई हैं। अगर आप इनकी डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल पर जाएं और लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।